कुछ दिनों पहले मेरा एक दोस्त मुझे ये दे के गया था। ये एक कॉकटेल का बच्चा है जिसे इसके पेरेंट्स ने फीड कराना बंद कर दिया था। वो इसे मार भी रहे थे, इसीलिए मेरे दोस्त ने ये बच्चा मुझे ला के दे दिया, क्योंकि मेरे पास ऐसे बहुत सारे बच्चे हैं जिन्हें मैं रोज़ हैंड फीड करा के बड़ा करता हूँ। तो अब ये मेरी पूरी कोशिश रहेगी कि मैं इस बच्चे को हैंड फीड करा के बचा ले जाऊँ। ये बच्चा भूखा लग रहा है और अब इसके फीडिंग का भी टाइम हो गया है, तो चलिए अब इसे फीडिंग कराते हैं। मैं हर 2 घंटे पे इसकी इसी तरीके से फीड बना के इसको फीड कराता हूँ। पहले जब ये मेरे पास आया था तब ये बहुत ज़्यादा कमज़ोर था और फीड नहीं खा पा रहा था, पर अब देखिए किस तरीके से फीड मांग मांग के खा रहा है। इसके रेगुलर अपडेट्स के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। बाय।